हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि स्फिंक्स कैट बिल्लियों की वो नस्ल है जिसके जिस्म पर बाल नहीं होते। ये नस्ल कनाडा में पाई जाती है। आप ये जानकर हैरान होंगे कि बिल्लियों की ये नस्ल कुदरती तौर पर वजूद में नहीं आई, बल्कि इसे सिलेक्टिव ब्रीडिंग के जरिए तैयार किया गया है। सिलेक्टिव ब्रीडिंग कहते हैं जानवरों की नस्ल में से सिर्फ उन अफराद की अफजाइश करना जिनकी तादाद आप कुछ पसंदीदा खसूसियात की वजह से बढ़ाना चाहते हैं। स्फिंक्स कैट की अफजाइश नस्ल 1960 की दहाई में कनाडा में शुरू हुई। जिस्म पर बाल ना होने की वजह से ये छूने में आम बिल्लियों से ज़्यादा गर्म महसूस होती हैं। इन्हें आम बिल्लियों के मुकाबले में ज़्यादा सर्दी लगती है और हर वक्त किसी गर्म मकाम की तलाश में रहती हैं। चूँकि ये बिल्ली पालतू है, इसलिए घरों में इंसानों के साथ रहने की वजह से इसे गर्म रहने के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं करनी पड़ती। नाज़रीन, बिल्लियों की ये नस्ल आम बिल्लियों के मुकाबले में ज़्यादा मिलनसार, ज़हीन और लोगों में घुल मिल जाने वाली होती है। इनमें ताकत भी ज़्यादा होती है और आम बिल्लियों के मुकाबले में मालिक से लगाव भी ज़्यादा होता है। इनके बच्चों की चमड़ी अजीब होती है। ये है एक 12 हफ्ते का स्फिंक्स का बच्चा। नाज़रीन, स्फिंक्स बिल्लियों के जिस्म पर बाल ना होने की वजह से इनके जिस्म को गर्म और सेहतमंद रखने के लिए इनका बहुत ख्याल रखना पड़ता है। इनको मुख्तलिफ किस्म के ऑयल लगाने पड़ते हैं और ज़रूरत पड़ने पर इनको गर्म कपड़े भी पहनाए जाते हैं। चूँकि इनकी नस्ल कुदरती तौर पर डेवलप नहीं हुई, इसलिए इन बिल्लियों को बाल ना होने की वजह से बीमारी लगने का ख़तरा ज़्यादा होता है। अगर ज़्यादा देर धूप में गुजारें तो जल्द का कैंसर लगने का बहुत ख़तरा रहता है। इसलिए इन बिल्लियों को पालना बहुत शौक़ वाले लोगों का काम है। अगर आप इन बिल्लियों के बारे में मज़ीद मालूमात रखते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नाज़रीन, अगर ये वीडियो आपने एंजॉय की है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक्स।